2 hours later. उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। बुरा हाल है, मोबाइल का डर है, मोबाइल का डर है। राजा नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। सही से कैसे पकड़ना। हाँ एक मिनट आ जाओ वीडियो। ये आप देख सकते हैं, फाइनली बारिश रुक चुकी है और हम वापस जा रहे हैं हॉस्टल में अपने, पूरे जिले हो जाए। खराब हो गया बहुत, नहीं चलने के, तो अभी इसको थोड़ा देखते बारिश रुक चुकी है, हवा चल रही ठंडी ठंडी हवाएं। हाँ ये मेरा ना था, घर नहीं गया था, जाके आया, देखा नहीं फिर, मैं तो वीडियो बना रहे हैं यार, आपको देखा नहीं सच में। चक्कर मज़ा आया। बारिश से ना बहुत ही हमारी हालत ख़राब हो गई थी। मोबाइल मुनीर को दिया था शॉपर में डाल के, इधर ले गया हॉस्टल, अभी मैं लेके आया हूँ। आप देख सकते लैपटॉप ख़राब हो गया, इसका बेड ख़राब हो गया, क्या से क्या हो गया बस। लेकिन मज़ा है, जो मज़ा है ना अली भाई को।